हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो आई होप यार आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। तो अभी बज रहे हैं 8 और माँ कब से चिल्ला रही है नहाने के लिए। तो पहले मैं मेरा बेड वैसे का वैसे ही पहले मैं इसको सही करता हूँ। काफ़ी रूम थोड़ा बहुत गंदा भी है तो उसको साफ करने के बाद मैं जाता हूँ नहाने के लिए, क्योंकि कल मैंने नहीं नहाया था। क्या बोला तूने? सही बोल रहा हूँ। अच्छा, हमको सिखा रिया है। सिखा नहीं रहा हूँ, सही बोल रहा हूँ यार। इन लोग का ऐसे ही चलता रहेगा। तो अभी मैं चलता हूँ ब्रश करके नहाने के लिए और रूम को साफ करने के लिए। जितना भी काम है पहले करता हूँ, उसके बाद आपसे जल्द मिलते हैं गाइस। 3 hours later. तो यार मैं मस्त नहा धो के हो चुका हूँ, फर्स्ट क्लास रेडी। तो अभी मुझे जाना है ब्रेकफास्ट करने। तो मैं चलता हूँ ब्रेकफास्ट करना। और पता ब्रेकफास्ट में क्या? नहीं। रात वाला पूड़ी। तो रात का खाना खाने में मजा ही कुछ और है। तो चलिए खाते हैं। A few moments later. तो यार मैं ब्रेकफास्ट करने गया था, बट खाना भी बन गया था। तो मैंने खाना भी खा लिया। खाने में क्या था मैं आपको दिखाता हूँ। चावल दाल और ये है बैगन का भरता। मस्त यार। मैं ब्रेकफास्ट करके अपने हूँ घर के बाहर। क्या बोला तूने? साले का खोपड़ी तोड़ साले। लेकिन मुझे एक चीज सुनाई दे रहा है, मैं आपको सुनाता हूँ। क्या कभी कुत्ते को खराटा लेते सुना है? देखिए, शांति से जाएंगे हम धीरे धीरे। मैं वीडियो बनाने किया उस पर, कुत्ता जग गया। उसके बाद फिर वो देखने लगा गौर से। बट कोई नहीं, फिर नेक्स्ट टाइम होता है तो फिर मैं ऐसा सिनेरियो आपके लिए कैप्चर करूंगा। तो अभी मैं चलता अपने रूम में, क्योंकि 25 से मेरा एक्सटर्नल एग्जाम है। चुप हो जा, 7वीं फेल। चुप हो जा। ओ वीडियो चल रहा है। तो यार मैं अभी कर रहा हूँ पढ़ाई, क्योंकि 25 से मेरा एक्सटर्नल एग्जाम प्रिपरेशन करना बहुत जरूरी है। बिना प्रिपरेशन के अब मेरे को पढ़ने हैं। ये फिजिक्स का फॉर्मूला है, दिमाग खराब करना है। अबे तेरे को पता है इतना पढ़ता है ये हकता है डिग्री निकलती है। तो अब मेरा वक्त हो चुका है पढ़ाने का। तो मैं जा रहा हूँ पढ़ाने के लिए। 5 hours later. तो यार अभी जस्ट मैं अपने रूम में आया हूँ और अभी बज रहे हैं 8। तो आज काफ़ी लेट हो गया, क्योंकि सभी के एग्ज़ाम चल रहे हैं, जिसके वजह से मुझे थोड़ा ज़्यादा देर तक पढ़ाना पड़ा। फिर उसके बाद आते आते यहाँ पे 8 बज गए और अभी मैं अपने रूम में हूँ। तो खाने में एक्चुअली मैं अभी नीचे गया हुआ था, तो नीचे में खाने में बन रहा है रोटी और भिंडी और आलू का सब्जी। 3 hours later. अभी मैं आ चुका अपने रूम में और अभी बज रहे हैं 11:30 होने वाले हैं। और एक्चुअली में इतना देर इसलिए हो गया क्योंकि मैं मूवी देख रहा था एक, अपने फ़ोन से लगा करके टीवी में। वो मूवी का नाम था डे शिफ्ट। नेटफ्लिक्स की मूवी थी, अभी नया नहीं आई है। तो मूवी नेटफ्लिक्स की जितना भी मूवी रहता है बहुत ज़्यादा ब्रूटल होता है, उसमें खून खराबा होता है और कंटेंट भी बहुत ही अच्छा होता है, वेब सीरीज टाइप का। लेकिन वेब सीरीज नहीं था, एक्चुअली में मूवी था। तो आप जाकर के चेक कर सकते हैं उस मूवी को। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको। काफ़ी अच्छा मूवी, आप जाके देखिए। उसमें ज़ॉम्बीज़ के बारे में दिखाया गया, बहुत ही एक्शन है, दमदार एकदम। तो इसको देखते देखते लेट हो गया, बट पूरा कंप्लीट नहीं देख पाया। बाकी का मैं बाद में देख लूँगा। तो अभी मैं अपने रूम में आ गया हूँ, बाकी का काम भी करना है। तो बस दोस्तों, आज के ब्लॉग में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आई होप तो मेरा ये वाला ब्लॉग आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तब तक के लिए वीडियो को कीजिए लाइक, शेयर और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही मजेदार कंटेंट लाता रहता हूँ। अगर आपको किसी भी तरह का सुझाव या
देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मैसेज करके जरूर दीजिएगा। आपके कमेंट का मुझे बेसब्री से इंतजार रहता है। तो फिलहाल आज के ब्लॉग में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद।